अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। बात करते हैं यहाँ पर ताज़ा तरीन लाइटिंग रडार की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इसके अलावा यहाँ पर पंजाब के मुख्तलिफ मकामात पर गरज चमक के बादल देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर इंतहाई बराई पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों में बारिश का सिलसिला भी जारी है। बात करें यहाँ पर ताज़ा तरीन लाइटिंग रडार के बाद ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर की, तो आप यहाँ पर ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर बलाई पख्तूनख्वा के अक्सर मकामात के साथ साथ यहाँ पर मशरकी, शुमाल मशरकी, वस्ती, जनूबी पंजाब के भी मुख्तलिफ मकामात पर बादल देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर बलाई इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता रात भी यहाँ पर शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, इसके अलावा लिया समेत जो मगरबी पंजाब के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा यहाँ पर बात की जाए यहाँ पर शुमाली इलाकों की, तो यहाँ पर गरज चमक के बादल तश्कील पाए और बाज़ मकामात पर बारिश रिकॉर्ड की गई। डेरा इस्माइल खान से भी गुज़श्ता रात बारिश की इतलात मौसूल हुई। ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर पर नज़र डाली जाए तो यहाँ पर खिताब पटहार, यहाँ पर जनूबी जो हमारे पख्तूनख्वा के इलाके जो शामिल हैं, इसके अलावा बलोचिस्तान, सिंध, यहाँ पर अक्सर मकामात पर मौसम खुश्की देखने को मिल रहा है। कुछ हल्के फुल्के बादल यहाँ पर जनूब मशरकी सिंध, इसके अलावा कुछ साहिली इलाकों में देखने को मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कोई ख़ास असर देखने को नहीं मिलेगा। ताज़ा तरीन सैटेलाइट तस्वीर के बाद अगर बात की जाए मौसमी सूरत हाल की, तो मोहतरम नाजरीन अगले 24 घंटों के दौरान वतन अजीज़ के मुख्तलिफ मकामात पर बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद है। सबसे पहले बात करते हैं सिंध की, तो सिंध के अक्सर मकामात पर किसी बड़ी मौसमी हलचल का इम्कान नहीं, मौसम जूं का तू खुश्क रहने का इम्कान मौजूद है। और यहाँ पर मौसम शदीद गर्म भी रहने का इम्कान मौजूद है। बलूचिस्तान के भी अक्सर जनूबी वस्ती इलाकों में किसी खतर का जो है हलचल का इम्कान नहीं है। अलबत्ता यहाँ पर डेरा बुगटी, मूसा खेल के इलाका शामिल है रखनी, यहाँ पर लोकल एक्टिविटी का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर बादल बनने का इम्कान मौजूद है। अगर बन जाते हैं और कहीं पर ताकतवर रहते हैं तो कहीं कहीं बारिश का सबब बन सकते हैं, लेकिन वसी पैमाने पर किसी बड़ी मौसमी हलचल का इम्कान नहीं है। सर्कुलेशन यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर एक ट्रफ जैसी सूरत हाल खलीज बंगाल से देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर उम्मीद की जा सकती है क्योंकि नमी की सपोर्ट है, तो यहाँ पर इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, अटक, झेलम, चकवाल, तलागंग, मियाँ वाली, खुशाब, सरगोदा, इसके अलावा मंडी, बहावलदीन, हाफिजाबाद के इलाका जो शामिल हैं, गुजरांवाला, वजीराबाद, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, शक्करगढ़, जफरवाल, पसरौर, मुरीद के शेखुपुरा के इलाका जो शामिल है, लाहौर, रावण, कसूर, पतों की, उकाड़ा, फैसलाबाद के इलाका जो शामिल है, चिनियोट, इसके अलावा भक्खर, इन इलाकों में भी बादल बनने, बारिश का इम्कान ज़्यादा रहेगा। जबकि यहाँ पर वस्ती इलाकों की बात की जाए तो यहाँ पर उकाड़ा, इसके अलावा बात की जाए साहिवाल, पाकपतन, बहावल नगर, विहाड़ी, लोधरा, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, डीजी खान, राजनपुर, इसके अलावा यहाँ पर बात करें लिया के इलाकों की, खानेवाल, टोबा टेक सिंह, तो यहाँ पर भी सर्कुलेशन मौजूद है, ट्रफ का असर बना हुआ है, तो यहाँ पर बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। याद रहे जनूबी पंजाब में ये मकानात आज का दिन ही रहेंगे। कल सिर्फ इन बलाई इलाकों में बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद होगा। पख्तूनख्वा की बात की जाए तो चित्राल, दीर, बनीर, मालम जब्बा, नारान, कागान, इसके अलावा पेशावर, लंडी, गोतल, तूर, खम्पाड़, चनार, वजीरिस्तान, टांक, बन्नू, हंगूल, लकी, मरवत, इसके अलावा एबटाबाद, सवाबी, हज़ारा समेत पख्तूनख्वा के भी अक्सर मकामात पर ही बादल बनने, बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर बलाई वस्ती इलाकों में मूसलाधार से शदीद बारिश का इम्कान मौजूद है। तो यहाँ पर मुकामी हजरात और सियाह हजरात मोहतात रहें, शदीद यालाबारी का इम्कान भी मौजूद रहेगा। गिलगित, अस्करदो, हुंजा, निगर, शिगर, गांचे, दे अमीर समेत गिलगित बल्तिस्तान के भी अक्सर मकामात पर मूसलाधार से शदीद बारिश के साथ बर्फबारी का इम्कान भी मौजूद है। मुजफ्फराबाद, रावला, कोटबाग, पूंछ, हवेली, सल्तनती, उधमपुर, कठवा, सांबा, भिंबर, शुपियाँ, लेह लद्दाख, कारगिल, अनंतनाग समेत जो कश्मीर के जितने भी इलाके शामिल हैं, यहाँ पर भी बादल बनने, मूसलाधार बारिश के साथ शदीद यालाबारी, जबकि बुलंद पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान भी मौजूद रहेगा। ये थी अगले 24 घंटों की फोरकास्ट। अब बात करते हैं मोहतरम नाजरीन यहाँ पर सिलसिले की शिद्दत की। तो मोहतरम नाजरीन जो है वो इस सिलसिले की शिद्दत में जो है वो आज का दिन तो हमें यहाँ पर वस्ती जनूबी इलाकों में इजाफा देखने को मिलेगा। अलबत्ता कल से जो है वो खुश्क हवाएं असर अंदाज होना शुरू हो जाएंगी। इस वजह से यहाँ पर क्योंकि कल जो है वो पख्तूनख्वा के जनूबी इलाकों, पंजाब के वस्ती मशरकी, शुमाल मशरकी इलाकों के साथ साथ यहाँ पर जनूबी पंजाब, सिंध, यहाँ पर हाई प्रेशर की खुश्क हवाएं आ जाएंगी। यहाँ पर लो
प्रेशर एरिया तश्कील पा जाएगा। तो यहाँ पर आज का दिन तो इम्कानात रहेंगे, अलबत्ता कल से यहाँ पर मौसम खुश्क हो जाएगा। आज यहाँ पर जनूबी पंजाब इलाकों में भी आंधी, चंद एक मकामात पर बारिश का इम्कान रहेगा। इसी तरह शुमाल मशरकी बलोचिस्तान के इलाकों में इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पर सिंध के अक्सर मकामात पर, कराची में जो समंदरी हवाएं चल रही थी वो कल से कट ऑफ हो जाएंगी और यहाँ पर जो है वो मगरिब की खुश्क हवाएं अपना असरात जो है वो बढ़ाना शुरू कर देंगी। यहाँ पर लो प्रेशर एरिया होगा, तो उम्मीद की जा सकती है कि यहाँ पर इन इलाकों में तो इम्कानात बेहतर रहेंगे, जिसमें बलाई वस्ती पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और कश्मीर से मुल्हिका जो पंजाब के जितने भी इलाके शामिल, जिसमें इस्लामाबाद, बरी, रावलपिंडी, अटक, जलम, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल के इलाका शामिल है। बाकी यहाँ पर जो है वो ज़्यादातर खुश्क हवाएं रहेंगी। इस वजह से कोई खातर का जो है वो हलचल देखने को नहीं मिलेगी। आज तो हालात कुछ इस तरह के हैं कि सर्कुलेशन यहाँ पर मौजूद है, ट्रफ जैसी सूरत हाल भी बनी हुई है। इस वजह से इन इलाकों में नमी का आउटफ्लो बना हुआ है, जो है वो इनफ्लो बढ़ा हुआ है। इस वजह से यहाँ पर जो सर्कुलेशन को सपोर्ट रहेगी, तो यहाँ पर डीजी खान, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान, तो यहाँ पर भी बादल बनने बारिश का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर बलूचिस्तान के भी शुमाल मशरकी इलाकों में अगले 24 घंटों तक फिलहाल बादल बनने बारिश का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर जनूबी पख्तूनख्वा के इलाकों में भी अगले 24 घंटों के दौरान बादल बनने बारिश का इम्कान मौजूद है। जबकि इन बलाई इलाकों में यहाँ पर जो हमारे ये इलाका जब शामिल है, यहाँ पर सिलसिले की शिद्दत 20-21 अप्रैल तक देखने को मिलेगी। बाकी इलाकों में अगले 24 घंटों तक ये सिलसिले की शिद्दत रहेगी। बाकी इलाकों से कल से जो है वो ज़्यादातर मकामात पर मौसम खुश्क हो जाने के इम्कानात मौजूद हैं। गर्मी की एक और लहर इस लहर से मिलती जुलती जो है मुतासिर करेगी, जिसकी रिपोर्ट इंशाल्लाह आपके साथ वक्तन फ़वक्तन पेश करते रहेंगे। इसके अलावा वक्तन फ़वक्तन जो बाकी दिन है अप्रैल के आखिरी 10 दिन, यहाँ पर भी जो है वो वक्फे से जो है वो सिलसिले तो पहुँचते रहेंगे, जिनसे लोकल एक्टिविटी के इम्कानात ज़रूर मौजूद हैं, जो कहीं कहीं बारिश का सबब भी बनेंगे। फैली हुई बारिश के इम्कान नहीं हैं, जिस बारे आपको रोज़ाना